नाचोस चाट के लिए लिया है मैंने नाचोस, बारीक कटा हुआ प्याज, बारीक कटा टमाटर जिसका बीज मैंने निकाल दिया है, बारीक कटी हुई धनिया की पत्ती, जीरा पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, चाट मसाला, इमली की खट्टी मीठी चटनी। उसके ऊपर से डाल देंगे नींबू का रस जो इसे बनाएगा और भी ज़्यादा चटपटा। सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे। अगर आपको नमक कम लगता है तो आप इसमें थोड़ा सा काला नमक डाल लें। अगर आज की रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए।